हेलो गाइस, ये वीडियो सिर्फ उन दोस्तों के लिए है गाइस जो स्क्रीन रिकॉर्डिंग करते टाइम अपनी वॉइस को इस रिकॉर्ड नहीं कर पाते हैं गाइस उस वीडियो के अंदर गाइस। तो इसका मैं सोल्यूशन आपको इस वीडियो के अंदर गाइस बताने वाला हूँ गाइस। तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए एंड वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरे चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर दीजिए गाइस। तो सबसे पहले आपको अपनी सेटिंग्स ओपन कर लेनी है। सेटिंग ओपन करने के बाद गाइस आपको यहाँ सर्च बार में आपको सर्च करना है स्क्रीन रिकॉर्डिंग। स्क्रीन रिकॉर्डिंग गाइस इस तरह आपको सर्च कर लेना है। और गाइस सर्च करने के बाद आपको इसके अंदर चले जाना है गाइस। देन इसके बाद गाइस आप देख सकते हैं गाइस आपको दो ऑप्शन मिल जाएंगे गाइस। रिकॉर्ड सिस्टम साउंड आपको इसको इनेबल कर देना है गाइस। और आपको गाइस रिकॉर्डिंग माइक्रो साउंड इसको भी इनेबल कर देना। दोनों जब आप इनेबल कर देंगे गाइस तो आपकी वॉइस रिकॉर्ड हो जाएगी गाइस। थैंक यू गाइस।